हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और वीडियो पूरा देखें ताकि आप ज़रा सी भी जानकारी मिस ना करें। आइए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की वीडियो। आज की वीडियो में आपको धनिया के गुणों के बारे में बताने जा रहा हूँ। कृपया ध्यान से सुने। धनिया के हरे पत्तों और उनके बीजों को सुखाकर दो रूपों में इस्तेमाल किया जाता है। हरे धनिया में जीरा, पुदीना, नींबू का रस आदि मिलाकर स्वादिष्ट बनाकर सेवन करने से अरुचि बंद हो जाती है। इससे भूख खुलकर लगती है और पाचन क्रिया तेज हो जाती है, यानी भोजन पचाने की जो क्रिया होती है वह तेज हो जाती है। हरे धनिए की पत्तियों को सब्जी में डालकर सेवन करने से रक्त विकार नष्ट होते हैं। आंखों के लिए हरा धनिया बहुत ही गुणकारी होता है। हरे धनिए को दही और रायते में डालकर सेवन करने से भीनी भीनी सुगंध महसूस होती है और दही, रायते व सब्जी का स्वाद भी अधिक बढ़ जाता है। दोस्तों, जो हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो पूरा देखें। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। विभिन्न रोगों में उपयोग। धनिया का इस्तेमाल किन किन रोगों में किया जाता है, ये आपको बताने जा रहा हूँ। दस्त व कब्ज। हरा धनिया, काला नमक, काली मिर्च को मिलाकर चटनी बनाकर चाटने से लाभ मिलता है। यह चटनी सुपाच्य रहती है। उल्टी में धनिया को मिश्री के साथ सेवन करने से लाभ मिलता है। पिसे हुए धनिए को सेंककर एक एक चम्मच पानी से फंकी लेने से दस्त आना बंद हो जाता है। दस्तों में आंव, मरोड़, उल्टी, गर्भवती की उल्टी आदि आना बंद हो जाती है। नंबर 2 है दोस्तों, शरीर में जलन। रात को 4 चम्मच धनिया और इतने ही चावल पानी में भिगो दें। इन्हें सुबह गर्म करके पिएं अथवा रात को धनिया भिगो दें और सुबह के समय मिश्री डालकर पीसकर छान कर पिएं। इससे शरीर की गर्मी और पेट की जलन नष्ट हो जाती है। रात को धनिया को पानी में भिगो दें और सुबह उठने पर उसे छान कर उसमें मिश्री डालकर पी जाएं। इससे शरीर की गर्मी, पेट की जलन दूर हो जाएगी। नंबर 3 है दोस्तों, मूत्र में जलन। यदि तेज प्यास, पेट, शरीर का या मूत्र में कहीं जलन हो तो 15 ग्राम धनिया को रात को भिगो दें। सुबह के समय से ठंडाई की तरह पीसकर मिश्री डालकर सेवन करें। इस प्रयोग से दिल की तेज धड़कन सामान्य हो जाती है और धनिया और आंवला रात में भिगोकर सुबह के समय मसलकर पीने से मूत्र की जलन दूर हो जाती है। नंबर 4 है दमा, खांसी। धनिया और मिश्री को पीसकर चावलों के पानी के साथ सेवन करने से दमा और खांसी के रोग भी ठीक हो जाते हैं। नंबर 5 है चेचक की गर्मी। चेचक की गर्मी निकालने के लिए धनिया और जीरा पानी में डालकर रात को मिट्टी के बर्तन में भिगो दें। सुबह उस पानी को में चीनी मिलाकर पिएं। इससे मल साफ होता है, चेचक की गर्मी शांत होती है। नंबर 6 है गर्मी के रोग। रात के समय मिट्टी के बर्तन में 2 गिलास पानी, 5 चम्मच सूखा धनिया भिगो दें। सुबह के समय इसमें स्वाद के अनुसार मिश्री डालकर पिए। इससे गर्मी के रोग समाप्त हो जाते हैं। नंबर 7 है दोस्तों, अनिद्रा। चीनी और पानी के साथ हरे धनिया को पीसकर रोगी को पिलाने से सिर दर्द दूर होने के साथ ही अच्छी नींद भी आती है। नंबर 8 है मासिक धर्म, अधिक मात्रा में आना। लगभग 20 ग्राम धनिया को 200 ग्राम पानी में डालकर उबाल लें और जब 50 ग्राम पानी शेष रह जाए तो उसे छानकर इसमें मिश्री मिलाकर रोगिणी को सेवन करा दें। इस प्रयोग से मासिक धर्म में अधिक खून का आना बंद हो जाता है। 10 ग्राम सूखा धनिया लेकर लगभग 200 ग्राम पानी में उबालते हैं। जब यह 1/4 की मात्रा में रह जाए तो इसे छानकर इसमें चीनी मिलाकर हल्के गर्म पानी के साथ सुबह के समय 3-4 बार रोगी को पिलाने से मासिक धर्म का ज़्यादा आना कम हो जाता है। नंबर 9 है दोस्तों, स्वप्न दोष। धनिया को पीसकर मिश्री में मिलाकर ठंडे पानी से सेवन करने से पर स्वप्न दोष, मूत्र जलन, सुजाक और उपदंश में लाभ होता है। जो लोग चाहते हैं कि कम वासना अधिक नष्ट आए, वे लोग 2 ग्राम सूखा धनिया पीसकर पानी में मिलाकर कुछ दिनों तक पिएं अथवा सूखा धनिया पीसकर छान लेते हैं। इसमें बराबर मात्रा में पिसी हुई चीनी मिलाएं। सुबह के समय खाली पेट बासी पानी से 1 चम्मच भर कर मात्रा में फाँक लेते हैं।
पक्की बना लें तथा इसे 1 घंटे के बाद कुछ खाते पीते नहीं हैं। इससे सोपन दोष से छुटकारा मिल जाता है। सूखा धनिया तथा मिश्री को बराबर मात्रा में पीसकर चूर्ण बना लेते हैं और किसी ढक्कनदार बर्तन में भर कर रख देते हैं। इस चूर्ण को 5-6 ग्राम के लगभग ताज़ा पानी के साथ सुबह शाम कुछ दिनों तक लेने से अनैच्छिक वीर्यपात, सोपन दोष आदि रोगों से मुक्ति मिल जाती है। दोस्तों, जो हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, साथ में बेल आइकन को दबाएं ताकि आप हमारे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन पा सकें और वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलें। नंबर 2 है दोस्तों, मुँह से दुर्गंध आना। हरा धनिया खाने से कुछ मुँह में सुगंध रहती है। प्याज, लहसुन आदि गंध वाली चीज़ें खाने के बाद हरा धनिया चबाने से मुँह से दुर्गंध आना बंद हो जाती है। हरा धनिया को खाने से मुँह की दुर्गंध खत्म होती है और मुँह से भी सुगंध आती है। थैंक यू वेरी मच फ्रेंड्स। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद।